हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे रियलमी P1 प्रो सीरीज़ में अगर आपको साउंड की प्रॉब्लम आती है, लाइक आपको बिल्कुल भी साउंड नहीं आता या फिर काफ़ी स्लो साउंड आता है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है। देखिए, अगर आपको बिल्कुल भी साउंड नहीं आता तो एक बार आप लोग अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो आपको सेटिंग्स ओपन करना होगा। देन आप क्लिक करिएगा एडिशनल सेटिंग्स पे। देन आप स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करें। देन आपको रीसेट फ़ोन पे क्लिक करना है और जो सेकंड ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑल सेटिंग्स का, आपको इसका यूज़ करना है। इसमें होगा क्या, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपकी ये प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ठीक है। इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा। हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और अगर आपके मोबाइल में लेटेस्ट अपडेट अवेलेबल होगा तो आपको लेटेस्ट अपडेट भी कर लेना है। और एक बात कि अगर आपने इन मेथड्स का यूज़ कर लिया उसके बाद भी आपकी अगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होती तो हो सकता है प्रॉब्लम हार्डवेयर की हो, बट ये प्रॉब्लम काफ़ी लो चांस है कि हार्डवेयर की प्रॉब्लम हो। तो उस केस में आपको सर्विस सेंटर मोबाइल को ले जाना पड़ सकता है। बट अगर आप ये तरीकों का यूज़ कर लेंगे तो लगभग 90% चांस है कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।